हेलो फ्रेंड्स, डेली क्लासेज में आपका स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। कुल आपके 4 नोटिफिकेशन आए हैं। ये चारों ही नोटिफिकेशन आपको डेनियल क्लासेज के टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिल जाएंगे, वहां से आप देख सकते हैं। तो आपके एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। आप एडमिट कार्ड देख सकते हो, आपका 26 से 27, 28, 29 इनमें से किसी डेट को टाइपिंग का टेस्ट होगा। अब ये रेंडमली ही डाले गए हैं, जहाँ तक इनको देखने के बाद पता लगता है। तो 26, 27, 28 और 29 4 दिन ये टाइपिंग के टेस्ट चलेंगे और जयपुर में सारे होने हैं आपके। जयपुर में आर्या कॉलेज में 26, 27, 28, 29 4 दिन टाइपिंग टेस्ट होगा। इस बार कुछ चेंजेस भी किए गए हैं, कुछ बदलाव भी किए गए हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे। क्या क्या चेंजेस हैं, क्या क्या बदलाव किए गए हैं, उनके बारे में भी हम बात करेंगे। आपके बता दूं, मैं आपको टाइपिंग के बारे में बता चुका हूँ। एफिशिएंसी के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। एफिशिएंसी की आपके ऐप में क्लासेस पहले से अवेलेबल है, न्यू क्लासेस भी उसमें डाल दी गई हैं। अभी आपको उसमें 3 न्यू क्लासेस मिल जाएंगी। आज रात को उसमें कंप्लीट न्यू क्लासेस भी मिलेंगी और उसमें कल आपको मॉडल पेपर भी मिलेंगे। किस तरह से आपके पेपर में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो भी उसमें आपको मिल जाएंगे, जो आप डेनियल क्लासेस की ऐप में से देख सकते हैं। अब डिटेल से इसके बारे में बात कर लेते हैं। इसमें नया क्या दिया गया है इस बार, तो फुल स्क्रीन पर हम उसको देखते हैं, डिटेल से उसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे आपके जो फर्स्ट इसमें नोटिफिकेशन आया था। आज की बात कर रहा हूँ, 11/5/2023 की बात कर रहा हूँ। ये देखो फर्स्ट नोटिफिकेशन आपके टाइपिंग टेस्ट का जो डाला गया है, ये फर्स्ट नोटिफिकेशन है। फर्स्ट नोटिफिकेशन डाला था। इसके बाद के नोटिफिकेशन के बारे में हम बात करते हैं। जो इसके बाद में नोटिफिकेशन डाला था उसके बारे में बात करते हैं। देखो इसके बाद में इसमें डाला गया था आपके सेकंड नोटिफिकेशन है जो डाला गया था इसके बाद में, जिसमें देखो लिखा हुआ है कि एडमिशन कार्ड फॉर टाइपिंग राइटिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर प्रोवाइडेड ऑन द ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ दिस कोर्ट। मतलब ये जो वेबसाइट है इस पे आपको मिल जाएंगे hraj.nic.in। इस पे आपको एडमिट कार्ड मिल जाएंगे। एडमिट कार्ड भी आप देख सकते हो, किस तिथि को, कौन सी डेट को आपका एग्ज़ाम है ये आप देख सकते हो। तो ऑफिशियल वेबसाइट पर देख सकते हो आप, यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। उसके बाद में हम बात करें, देखो अभी एक इम्पोर्टेंट बात भी इसमें करेंगे। उसके बाद में हम देखो बात करें, एक आपके नोटिफिकेशन इसमें आया था, ये देखो आप हाईकोर्ट एलडीसी का ही कि पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी कैटेगरी हैव बीन एग्जेम्प्टेड फ्रॉम टाइप राइटिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर एज पर ऑप्शन गिवन बाई देम इन देयर रेस्पेक्टिव ऑनलाइन एप्लीकेशन form and their roll numbers for further process of recruitment are being indicated against their roll number of written test। तो ये पर्सन विद डिसेबिलिटी है, उनके अलग से डाले गए हैं। ये उनके रोल नंबर हैं, ये वो चेक कर सकते हैं जिनका टाइपिंग टेस्ट नहीं होना है। और उसके बाद में हम बात करें दोस्तों, आपके अंतिम जो नोटिफिकेशन आया है इसमें, ये इम्पोर्टेंट है, इसको आपको अच्छे से ध्यान से समझना है। एग्ज़ाम की दृष्टिकोण से देखा जाएगा सबसे इम्पोर्टेंट यही है। इसमें अपन विस्तार से बात करेंगे क्योंकि यहीं से आपके सारे निर्देश आपको देखने को मिलेंगे। तो इसमें पॉइंट टू पॉइंट हम सारी बात करेंगे। पहला पॉइंट है कि अभ्यर्थी राजस्थान उच्च न्यायालय की आधिकारिक वेबसाइट www.scraj.nic.in पर दिए गए लिंक एडमिट कार्ड पर क्लिक कर अपनी यूज़र आईडी एवं पासवर्ड की सहायता से अपना जो एडमिट कार्ड है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आपको इसके साथ ही हाल ही में खींची हुई 2.5 cm गुणा 2.5 cm की रंगीन फ़ोटो साथ लेकर आना है, एक फ़ोटो साथ लेकर आना है। ऐसे अभ्यर्थी जिनके पास प्रवेश पत्र नहीं है उन्हें परीक्षा केंद्र में प्रवेश करने की अनुमति नहीं। मतलब आपको एडमिट कार्ड लेकर जाना है, एक फ़ोटो लेकर जानी है, आपको ध्यान रखना है। प्रवेश पत्र व रंगीन फोटोग्राफ के अतिरिक्त प्रत्येक विद्यार्थी को अपने साथ और क्या क्या लाना है वो अच्छे से समझ लो। स्वयं के फ़ोटो युक्त मूल ओरिजिनल पहचान पत्र जैसे आधार कार्ड लेकर जा सकते हो, ड्राइविंग लाइसेंस लेकर जा सकते हो, वोटर आईडी कार्ड लेकर जा सकते हो, पासपोर्ट लेकर जा सकते हो, पैन कार्ड आपको साथ में लेकर चलना है। सारे लेकर नहीं चलने, इनमें से आप जैसे आधार कार्ड ले जाओ या आप पैन कार्ड ले जा सकते हो, ये लेकर चलना आपको। एक ब्लैक और ब्लू आपको बॉल पॉइंट पेन साथ में लेकर चलना है।
अभ्यर्थी को निर्देशित किया जाता है कि वह अपने पहचान पत्र की फ़ोटो प्रति पर अपने रोल नंबर अंकित करें। मतलब आपका जो पहचान पत्र है उसकी फ़ोटोकॉपी आपको लेकर जानी है, ये भी ध्यान रखना। अभ्यर्थी अपने साथ 50 मिलीलीटर की सैनिटाइज़र बोतल और पानी की पारदर्शी बोतलें ला सकेंगे, तो ये भी आप साथ में ले जा सकते हो। इसके साथ आपको मोबाइल हो गया, ब्लूटूथ हो गई, स्मार्ट वॉच हो गई, कैलकुलेटर, पेजर, इस तरह के कोई भी आइटम है उनका यूज़ नहीं करना, आपको ध्यान देना है। अगर आप इसमें करते हैं तो आपको एग्ज़ाम में बैठने नहीं दिया जाएगा, आपको ध्यान है, तो इनका प्रयोग नहीं करना है। साथ में मास्क लेकर जाना है आपको। प्रवेश पत्र में उल्लेखित रिपोर्टिंग समय से पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंचना है आपको। उक्त समय से देरी से आने पर उन्हें कंप्यूटर टेस्ट में शामिल नहीं किया जाएगा। प्रत्येक अभ्यर्थी अपने परीक्षा केंद्र में परीक्षा लैब में उसके लिए निर्धारित सीट पर ही बैठे, पहले से रोल नंबर मिल जाएंगे, सीट पर वहीं बैठना है। कोविड-19 वायरस से सावधानी के तौर पर अभ्यर्थियों के हाथ प्रवेश द्वार पर सैनिटाइज साफ किए जाएंगे। अभ्यर्थी किसी तरह का कोई भी समूह नहीं बनाएंगे एवं केंद्र तथा राज्य सरकार द्वारा जारी निर्देशों के अनुसार सामाजिक दूरी बनाए रखेंगे। लेखन सामग्री, स्टेशनरी आदि का आदान प्रदान निषिद्ध है। परीक्षा केंद्र परीक्षा की तिथि एवं शिफ्ट में परिवर्तन के अनुरोध पर किसी भी परिस्थिति में विचार नहीं किया जाएगा। परीक्षा समाप्त होने तक किसी भी अभ्यर्थी को परीक्षा लैब से बाहर जाने की अनुमति नहीं होगी। बेसिक इंस्ट्रक्शन है, थोड़ा बहुत आपको ध्यान रखना है। परीक्षा समाप्त होने पर निरीक्षक द्वारा निर्देशित नहीं किए जाने तक अभ्यर्थी अपनी सीट से न उठे, सामाजिक दूरी बनाए रखें। अभी तो एक एक करके बाहर जाने की अनुमति होगी। तो बेसिक इंस्ट्रक्शन है, ये आपको ध्यान रखने हैं। अब समझना कि कंप्यूटर टेस्ट की जो प्रक्रिया है उसको अच्छे से समझना। अभ्यर्थी निरीक्षक एवं स्पीकर के माध्यम से दिए जा रहे निर्देशों का अनुपालन करेंगे। एक बार परीक्षा कक्ष लैब में प्रवेश किए जाने के पश्चात कंप्यूटर टेस्ट की संपूर्ण प्रक्रिया समाप्त होने तक किसी भी अभ्यर्थी को परीक्षा कक्ष से बाहर जाने की अनुमति नहीं होगी। मतलब जब आप अंदर एंट्री ले लो उससे पहले अगर आपको वॉशरूम वगैरह जाना है तो पहले आप जाकर आ जाओ, उसके बाद में आपको बाहर नहीं जाने दिया जाएगा। अभ्यर्थी अपने कंप्यूटर पर यूजर आईडी एवं पासवर्ड की एंट्री कर लॉगिन कर सकेंगे एवं यह सुनिश्चित करेंगे कि कंप्यूटर की स्क्रीन पर उनका सही नाम एवं रोल नंबर प्रदर्शित हो रहा है। अभ्यर्थी कंप्यूटर के सहायक उपकरणों जैसे कीबोर्ड, मॉनिटर, माउस आदि की जांच, ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ध्यान देना। आपको कीबोर्ड हो गया, मॉनिटर हो गया, माउस, इनकी जांच करनी है। इस हेतु उन्हें अपने कंप्यूटर के डेस्कटॉप पर दिखाई दे रहे स्क्रीन आइकन पेरिफेरल चेक पर क्लिक कर अभ्यास के लिए कुछ टाइप करना होगा। यदि कोई उपकरण ठीक से काम नहीं कर रहा है तो अभ्यर्थी निरीक्षक से उसे बदलवाने का अनुरोध करेंगे। इस दौरान अभ्यर्थी किसी तरह का शोरगुल नहीं करेंगे एवं धैर्यपूर्वक उक्त उपकरण को ठीक किए जाने, प्रतिस्थापित किए जाने का इंतजार करेंगे। उपकरणों के ठीक पाए जाने के पश्चात अभ्यर्थी क्लोज बटन पर क्लिक करेंगे। कंप्यूटर टेस्ट 2 चरणों गति एवं दक्षता परीक्षा के रूप में किया जाएगा। मतलब आपका एक तो टाइपिंग टेस्ट होगा, एक एफिशिएंसी का टेस्ट होगा। लॉगिन के बाद गति परीक्षा स्पीड टेस्ट प्रारंभ होगा। सबसे पहले आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, जिसके लिए अभ्यर्थियों को कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपरी आधे भाग में दिखाई देने वाले गद्यांश को कंप्यूटर स्क्रीन में निचले आधे भाग में टाइप करना होगा। ऊपर आपको दिखेगा, नीचे आप उसको टाइप करते रहोगे। जैसे हम सोनी टाइपिंग ट्यूटर हो गया, आपके जीआर हो गया, सोनमा, उन पे करते हैं। अभ्यर्थी निर्धारित समयावधि के अधीन रहते हुए तब तक इसे टाइप कर सकेंगे जब तक कि पूरा गद्यांश टाइप नहीं हो जाता। इस हेतु गद्यांश की विंडो को नीचे स्क्रॉल किया जा सकेगा। यदि समय शेष बचता है तो गद्यांश को आरंभ से दोबारा टाइप भी कर सकते हैं। गति परीक्षा हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों भाषाओं में 5-5 मिनट की अवधि की आयोजित की जाएगी। प्रथमतः हिंदी भाषा में गति परीक्षा आयोजित की जाएगी। मतलब पहले आपका हिंदी का टेस्ट होगा, उसके बाद में अभ्यर्थी कन्फर्मेशन स्क्रीन पर क्लिक करेंगे। तत्पश्चात अंग्रेजी भाषा में गति परीक्षा आयोजित की जाएगी। दोनों भाषाओं की गति परीक्षा के मध्य में 2 मिनट का अंतराल दिया जाएगा।
जो अभ्यर्थी प्रतीक्षा नहीं करना चाहते हैं वे स्टार्ट बटन पर क्लिक कर तुरंत अंग्रेजी भाषा की गति परीक्षा प्रारंभ कर सकेंगे। अभ्यर्थी कंफर्मेशन स्क्रीन पर क्लिक करेंगे। देखो ये बीच में टाइम दिया जाता है, जहाँ तक हो सके मिनिमम टाइम लो, हाथों हाथ दूसरा भी शुरू कर दो, वो ज़्यादा अच्छा रहता है बजाय 2 मिनट वेट करने के। तो जैसे ही आपका हो जाए 2-5 सेकंड आपने रेस्ट किया, हाथों हाथ दूसरा भी चालू किया, उससे क्या उसी स्पीड में आप बने रहोगे, हाथों हाथ आपके कंप्लीट भी हो जाएगा। गति परीक्षा के दौरान डिलीट, नेविगेशन एवं स्पेल चेक फंक्शन डिसेबल्ड रहेंगे, किंतु बैक स्पेस कुंजी का, ये देखो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें बैक स्पेस कुंजी का सीमित उपयोग किया जा सकेगा। यानी कि किसी भी शब्द को टाइप करते समय बैक स्पेस कुंजी उस समय उस शब्द की सीमा तक उपयोग में ली जा सकेगी, परंतु शब्द पूर्ण होने पर जैसे ही स्पेस बार प्रयोग करेंगे तो बैक स्पेस कुंजी के पीछे किसी भी शब्द के लिए अनेबल्ड नहीं रहेगी। मतलब इसका सीधा साधा मतलब देखो मैं आपको बताऊं, जैसे मान लो आपको लिखना है द क्विक ब्राउन फॉक्स, आपने लिख दिया द, फिर लिखा क्विक QUICK, के की जगह एम लिख दिया, QUICM लिख दिया, तो एम बैक स्पेस से हटा दो, उसकी जगह आप के लिख दो, बैक स्पेस दे दो। अगर स्पेस दे दो, अगर मान लो आपने स्पेस दे दिया, स्पेस देने के बाद में चेंजेस नहीं होगा, आपने लिखना है क्विक, स्पेस दे चुके हो, फिर चेंजेस नहीं आएंगे। अच्छा, जिन बच्चों की बैक स्पेस की प्रैक्टिस नहीं है वो प्रैक्टिस ना करें, अभी जिस हिसाब से करते हैं उसी हिसाब से वो करते रहें, नहीं तो उनकी एक्यूरेसी पर भी फ़र्क पड़ेगा, स्पीड पर भी फ़र्क पड़ेगा। अभी जैसे आप करते आए हो वैसे उसको चलने दो ताकि आपके ज़्यादा फर्क ना पड़े। इसी तरह दक्षता परीक्षा के दौरान कट, कॉपी पेस्ट फंक्शन तथा राइट क्लिक ऑप्शन के अतिरिक्त सभी कुंजियां अनेबल्ड रहेंगी। अभ्यर्थी को सख्ती से निर्देशित किया जाता है कि वे अनुमत कुंजियों एवं टाइपिंग हेतु आवश्यक हैं कुंजियों के अतिरिक्त किसी अन्य कुंजी को न दबाएं। मतलब हर कोई की आपको नहीं दबानी है। गति एवं दक्षता परीक्षा का समस्त मूल्यांकन प्रोग्रामेटिक विधि से किया जाता है, अतएव गैर अनुमत कुंजियों का उपयोग मूल्यांकन की प्रक्रिया को बाधित कर सकता है, जिस हेतु अभ्यर्थी स्वयं उत्तरदायी होंगे। तो हर कोई की आपको नहीं दबानी। गति परीक्षा पूर्ण होने के पश्चात 5 मिनट का समय दिया जाएगा। मतलब 5-5 मिनट की आपकी टाइपिंग टेस्ट हो गया, उसके बाद में 5 मिनट का टाइम मिलेगा, उसके बाद में 10 मिनट की आपका एफिशिएंसी का टेस्ट होगा। 5 मिनट की अवधि के दौरान अभ्यर्थी को शिक्षक द्वारा दक्षता परीक्षा हेतु प्रश्न पत्र वितरित किए जाएंगे। 5 मिनट में आपको एफिशिएंसी के लिए आपको दे देंगे। दक्षता परीक्षा की समाप्ति के पश्चात अभ्यर्थी दक्षता परीक्षा के प्रश्न पत्र पर हस्ताक्षर कर प्रश्न पत्र शिक्षक के पास आवश्यक रूप से जमा कराएंगे। किसी भी अभ्यर्थी को दक्षता परीक्षा के प्रश्न पत्र अपने साथ ले जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी, उनको आप साथ नहीं ले जा सकते। गति एवं दक्षता परीक्षा की समाप्ति के पश्चात अभ्यर्थी को परफॉर्म किए गए टेक्स्ट को सेव सुरक्षित करने हेतु कन्फर्मेशन स्क्रीन पर अनिवार्य रूप से क्लिक करना होगा। क्लिक न करने की दशा में अभ्यर्थियों द्वारा किए गए कार्य का मूल्यांकन नहीं होगा। जो भी आपने किया है उस सब को आपको सेव जरूर कर देना है। सेव नहीं करोगे तो करने का कोई मतलब नहीं है, तो ध्यान देना सेव भी करना है। गति एवं दक्षता परीक्षा का समस्त मूल्यांकन प्रोग्रामेटिक विधि से किया जाता है। वही बात है, प्रोग्रामेटिक विधि से होगा। जो इम्पोर्टेंट कीज़ हैं उन्हीं को दबाना है, हर कोई की का आपको प्रयोग नहीं करना है। अभ्यर्थियों को चाहिए कि वे प्रश्न पत्र में निर्देशित टास्क के अतिरिक्त कोई अन्य फील्ड इंसर्ट करने, एंटर कुंजी को दबाने अथवा कोई अन्य शब्द या कैरेक्टर को इंसर्ट न करें। ऐसा करने से कंप्यूटर की डिफ़ॉल्ट सेटिंग में परिवर्तन हो सकता है तथा अभ्यर्थियों द्वारा प्रश्नगत टास्क सफलतापूर्वक पूर्ण किए जाने के पश्चात भी उनके उत्तर का मूल्यांकन नहीं किया जा सकेगा। तो ध्यान देना, हर कोई की आपको प्रयोग नहीं करनी है। अभ्यर्थी को परीक्षा के प्रत्येक चरण की अवधि का सजगता से ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि प्रत्येक चरण हेतु निर्धारित समय पूरा होने के पश्चात प्रोग्राम ऑटोमेटिक रूप से स्वतः ही बंद हो जाता है। तो ये सारा सब कुछ आपको अच्छे से ध्यान रखना है। सबसे इम्पोर्टेंट, बैक स्पेस यूज कर सकते हो, हैबिट नहीं है तो मत यूज करना, हैबिट पड़ी है तो आप यूज कर सकते हो। हिंदी इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट, हिंदी पहले होगा बाद में इंग्लिश होगा। जितना ज़्यादा हो सके अब आप टाइपिंग ज़्यादा करें, अंतिम समय बचा है, ज़्यादा टाइपिंग करें।
एफिशिएंसी पर भी ध्यान दें, 50 में 50 नंबर लाए जा सकते हैं। डेनियल, आपको डेनियल क्लासेस की ऐप पर एफिशिएंसी का कोर्स मिल जाएगा, वहाँ आप देख सकते हैं। तो डेनियल क्लासेस में आपको मिल जाएगा एफिशिएंसी का कोर्स, आप देख सकते हैं। डेनियल क्लासेस की ऐप पर आपको कोर्स मिल जाएगा। डेनियल क्लासेस ऐप पर जाओगे, वहाँ कोर्स आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। धन्यवाद।